अल्लाह की बनाई इन परिंदों की आवाज़ें बहुत ही खतरनाक है। सबसे पहले शूबिल, यह परिंदा जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है कि कोई आतंकवादी आ गया है। नेक्स्ट लाफिंग कुकाबुरा, इसकी आवाज़ तो ऐसी है मानो कोई चुड़ैल हंस रही है। और लास्ट में लूल, इसकी आवाज़ अगर कोई अकेले जंगल में रात को सुन ले तो सोचो उसका क्या होगा। सपोर्ट करना। बेशक अल्लाह ज़बरदस्त बनाने वाला है।